So hey, what's up guys, this is Rohit and you are watching my YouTube channel RjRohit Squad. So basically आज का सीन कुछ ऐसा है कि जाते हैं और एक्सप्लोर करते हैं काफ़ी बम लोकेशन सर, आपको दिखाते हैं उस लोकेशन पे क्या है और क्या नहीं है। तो ब्लॉग पे एंड तक बने रहिए, आई थिंक सो कि आपको मज़ा आएगा। तो अभी जैसा कि देख सकते हैं अभी पहुंचे इमानुअल के घर, फिर यहाँ से वो लोकेशन जाएंगे जहाँ के लिए निकले हैं। बाकी बोलते रहो ये घर में अभी तक शौक में जी रहे हैं भाई लोग। अंदर था वो। मजा की चिल्का मुंडारी में बोलो ना, एकदम सेक्सी लगा छुका। काचा बार है, खाने नहीं खाया कि राम चलो छोड़ दो। हो गया। पानी पिलाओ ले पिला रहे। धन्यवाद मानू। कौन पिएगा? क्या बोलते हैं? ऐसा पी रहा है जैसे जूस है साला, देख रहा है। अबे सब चीज को लोगे का। देखो ये लोगो कहाँ पे नहीं दिख रहा बे? अपना फेस में लाइट मारो, दिखाओ भाई। गया लड़का गया आज की